एक मौलवी साहब बयान कर रहे थे एक वाकया कि मैंने एक अजीब सपना देखा है। जन्नत में कुर्बानी के जानवर, गाय, बकरी, मेमना सब हरे भरे मैदान में घूम रहे थे, खुश, हंस रहे थे, नाच रहे थे। लेकिन एक बकरी अजीब थी। उसकी सिर्फ 3 टांगे थीं। मैंने पूछा, तेरी चौथी टांग कहाँ गई? बकरी मुंह बनाकर कहती है, मौलवी साहब, मेरी चौथी टांग अभी फ्रिज में है। मैं हैरान होकर बोला, कुर्बानी तो कर दी, मगर मांस फ्रिज में रख दिया, बांटा ही नहीं। जब मेरी चौथी टांग किसी गरीब के पेट में जाएगी, तभी मैं पूरा बकरी बनूंगा। तो भाइयों, सिर्फ फ्रिज मत भरो, किसी का पेट भी भरो, वरना सपनों में लंगड़ी बकरियां ताना देती रहेंगी।